बर्फीले रेगिस्तान की जमा देने वाली ठंड में एक जालिम औरत अपने कुत्ते को मरने के लिए छोड़कर चली जाती है। बेचारा पप्पी भूखा प्यासा ठंड में कांपते हुए बर्फीले रेगिस्तान में भटकता रहता है। समय बीतता है। एक दिन हेलीकॉप्टर से सफर करती एक दादी सेब को खाकर उसे नीचे फेंक देती है। अचानक पप्पी की नजर बर्फ में पड़े उसी सेब पर पड़ती है। पप्पी दौड़कर सेब के पास जाता है, लेकिन तभी आसमान में एक खूंखार बाज चक्कर लगाने लगता है और पास पड़ी एक खोखली लकड़ी के अंदर छिप जाता है। रात भर बर्फबारी होती रहती है। अगली सुबह हल्की धूप निकलती है, जिसके कारण बर्फ पिघलने लगती है और सेब को थोड़ी नमी मिल जाती है। कुछ दिनों बाद वहीं एक नन्हा सा सेब का पौधा उगाता है। धीरे धीरे पौधा बड़ा होता है और उस पर लाल लाल रसीले सेब लगाते हैं। पप्पी खुशी खुशी सेब खाता है, फिर आसमान की तरफ देखकर रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।